मैं प्याज हूँ। अगर बाल झड़ रहे हैं तो मेरा रस हफ्ते में 2 बार लगाओ। थोड़ी जलन होगी पर जड़ें मजबूत होंगी। मैं नारियल तेल हूँ। अगर बाल रूखे हैं तो मुझे हल्का गुनगुना करके लगाओ। रात भर छोड़ो, सुबह फर्क दिखेगा। मैं दही हूँ। अगर स्कैल्प खुजली करता है तो मुझे हल्का लगाओ। 20 मिनट बाद धो लो, ठंडक मिलेगी। मैं हल्दी हूँ। अगर त्वचा पर लाल धब्बे हैं या सूजन है तो मुझे हल्के पेस्ट में लगाओ। मैं त्वचा को शांत और चमकदार बनाता हूँ। मैं गुलाब जल हूँ। अगर त्वचा रूखी या गर्म लग रही है तो मुझे हल्के स्प्रे या कपास से लगाओ। मैं त्वचा को ठंडक और नमी देता हूँ।